और सिर्फ इन लोगों की नादानियों की वजह से इस पैरट का डेथ तो कंफर्म है। कोई भी बर्ड्स को नहलाने के लिए साबुन और शैम्पू की जरूरत ही नहीं होती, क्योंकि इनमें होते हैं टॉक्सिक केमिकल्स। क्योंकि साबुन और शैम्पू से नहलाने के बाद बर्ड्स अपने बॉडी को खुजाने लगते हैं और इसी बीच जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो बर्ड्स के स्टोमक के अंदर चले जाते हैं और बर्ड्स का डेथ हो जाता है। सो इसलिए अगर आप भी अपने बर्ड्स को नहलाना चाहते हैं तो आप लोग यूज कर सकते हैं नीम का पत्ता, हल्दी और फिटकरी। इन तीनों चीज को आप लोग पानी के अंदर ऐड करके उसे थोड़ा सा बॉईल करके ठंडा करके आप लोग अपने बर्ड्स के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। ये तीनों के तीनों चीजें एकदम नेचुरल है, जिनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। सो आप लोगों के प्यारे बर्ड्स के लिए वीडियो के लेफ्ट साइड में मैंने फिटकरी को टैग कर दिया है, आप लोग एक बार जरूर चेक कर लेना।